अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, जब तुम्हें हिचकी लगे तो पहले हिचकी पर कलिमे तैयबा पढ़ लो। इंशाअल्लाह हिचकी रुक जाएगी और उस अमल को अपनी आदत बना लो। और जब मौत आएगी जो बरहक है, तो मौत से पहले एक हिचकी आएगी और तुम्हारी आदत की वजह से जुबान से कलिमे तैयबा जारी हो जाएगा इंशाअल्लाह।